आज हम आप लोगों को ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाले हैं जहाँ चूतियागिरी कोई हद ही नहीं होती। अनलिमिटेड चूतियागिरी, ज्यादा चूतियागिरी नहीं करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको लगेगा कि इंसान बहुत ही ज्यादा प्रकट कर लिए। इसको देखो भाई, इस मोहतरमा के हाथ से इस बतख ने पता नहीं क्या खाया और इसका दिमाग इंसानों जैसे उलट गया। और इसका रिएक्शन तो देखो बेटा, वो स्पाइडरमैन की तरह प्रयास करने वाली इस मोहतरमा को देखो, स्पाइडरमैन की तरह झूलते हुए नशे में स्लाइड करने वाली थी और इसका जाला छूट गया और ये मुंह के बल कैसे जमीन पे गिरी, नहीं पानी पे गिरी। कसम से कह रहा हूँ, ये लड़की दोबारा स्पाइडरमैन बनने की कोशिश नहीं करेगी। ठंडक और ज्यादा हमारी वीडियो देखने के बाद बच्चों का बाद में ये हाल होता है दिनों में। अगर आप घर में अकेले हैं तो ये चीज बिल्कुल मत करो, दूसरी बनने की कोशिश मत करो भाई, नहीं तो घर वाले पिछवाड़े डंडा मार के भगा देंगे करते करवाली नुकसान। कसम से कह रहा हूँ, अब दोबारा पुतली बनने की कोशिश नहीं करेगा। अरे उनको देखो भाई, कीचड़ में नहाने का इतना ही शौक है, इंडिया आ जाओ थोड़ा, हम नहा देते तुमको अच्छे से कीचड़ में। गजब के बंदे हैं भाई। ये वीडियो देखने के बाद लोगों को ये रिएक्शन होगा और इस चूतिया सोशल मीडिया के वीडियो देखने के बाद इन लोगों का ऐसा रिएक्शन होने वाला है। चलो मान लो आप किसी शादी में गए, किसी भी पार्टी में गए, तो भाई इतना नहीं लेना चाहिए कि देखता ही समझ जाए कि कुंभकर्ण का चच्चा आ गया, चलो भाई इसको पूरी थाली देते हैं। तो करवाली बिचती पड़ गई दिन में ठंडी। कसम से कह रहा हूँ, जिस घर के कुत्ते ना उसके घर पे अपना पालतू शेर छोड़ के आऊंगा, फिर उसको शेर चबा चबा के उसकी हड्डी में अभी क्या मतलब कुछ भी चबड़ा के तो गाड़ी में जुट गया बच्चा हमारा, उसकी हड्डी पड़ी थी उसका टूटी और वो तक डरपोक चिल्ली खा के भाग गया साला। करवाली बेची थी पड़ गई दिन में ठंडा, करवाली ये साले चूतिया। मैं कह रहा हूँ भाई, इस लड़को को बांध के रखो, नहीं आंधी आ जाएगी उड़ के पता नहीं अंतरिक्ष में खो जाएगा, इसको थोड़ा संभाल के रखो भाई। कभी गुब्बारे को गिर सकता है तो ये कुछ भी कर सकता है। ये ऐसे लोग हैं कि अगर इनको एक चींटी भी दिख जाए तो उनकी फट के हाथ में आ जाएगी और ये घर के अपने दिल में जाके घुस जाएंगे। मैं मानता हूँ कि तू सिंगल है तो भाई बीच बाजार में थोपड़े में केक फोड़ने की क्या जरूरत थी, करवाली बेची धुआली। तो इन चूतियों के साथ इस वीडियो खत्म करते हैं भाई। जल्दी लाइक कर दो यार, इनका बेड़ा फटते मेरा ना फटता है तो। और नीचे आपको लाल कलर का घंटा दिख रहा होगा, उसको भी दबा दो यार, एंड वीडियो को लाइक कर दो। इस वीडियो को लाइक है कितना रखे यार। चलो भाई लाइक